म्हणतात ना देवतारी त्याला कोण मारी याचा प्रत्यय अहमदाबाद विमान अपघात प्रकरणात आला अहमदाबाद विमानतळावरून टेक ऑफ केलेलं विमान एका इमारतीवर कोसळलं या इमारतीमध्ये असलेली अकोल्याची ऐश्वर्या तोषणीवाल ही थोडक्यात बचावली आहे ऐश्वर्यानं मोठ्या धाडसानं आपला जीव वाचवला या अपघातामुळे ऐश्वर्याला मोठा धक्का बसला आहे या दुर्घटनेचा अंगावर शहारे आणणारा भयावह अनुभव ऐश्वर्याने आपल्या पालकांना सांगितला आहे याबद्दलची सविस्तर माहिती या व्हिडिओच्या माध्यमातून जाणून घेऊयात नमस्कार आपण पाहताय लोकसत्ता लाईव्ह गुजरात मधील अहमदाबाद येथे बारा जून ला झालेल्या एअर इंडियाच्या विमान अपघातात दोनशे पासष्ट जणांचा मृत्यू झालाय यात विमानातील दोनशे एक्केचाळीस प्रवासी तर विमान कोसळलेल्या भागातील चोवीस जणांचा मृत्यू झाला आहे या विमान अपघात प्रकरणामुळे भारतासह संपूर्ण जग हादरले दरम्यान या अपघात प्रकरणात अकोल्यातील एका विद्यार्थिनीचं दैव बलवत्तर म्हणून ती या अपघातातून बचावली आहे अकोला शहरातील दुर्गा चौक येथील रहिवासी ऐश्वर्या तोषणीवार ही ये अहमदाबाद येथील वैद्यकीय महाविद्यालयात द्वितीय वर्षाला शिकते गुजरात कॅन्सर रिसर्च इन्स्टिट्यूट मेडिकल कॉलेज अहमदाबाद येथे डी एम अँकोपॅथोलॉजीच्या दुसऱ्या वर्षात ती शिक्षण घेते ऐश्वर्या एक दिवस अगोदरच आपल्या आजोबांचा वाढदिवस साजरा करून अकोल्याहून अहमदाबादला परतली होती आणि त्यानंतर बारा जून ला अहमदाबाद विमानतळावरून आकाशात झेपावलेलं विमान काही का अंतरावर जाऊन एका इमारतीवर कोसळलं या अपघातावेळी वसतीगृहाच्या या इमारतीत अनेक विद्यार्थी होते याच परिसरात असलेल्या दुसऱ्या एका इमारतीच्या पाचव्या मजल्यावर ऐश्वर्या तोषणीवाल झोपलेली होती अचानक मोठा आवाज झाला आणि सर्वत्र धुराचे लोट पसरले झोपेत असताना ती अचानक मोठ्या आवाजानं जागी झाली सर्वत्र आवाज आगीचे लोळ अशी भयावह परिस्थिती परिस्थिती निर्माण झाली होती या परिस्थितीचा ऐश्वर्याने मोठ्या हिमतीनं सामना केला आगीमुळे कुठलीही इजा होऊ नये म्हणून ऐश्वर्यानं स्वतःभोवती ब्लँकेट गुंडाळलं प्रचंड दाटलेल्या धुरातून वाट काढ तिनं स्वतःचा जीव वाचवला ऐश्वर्याच्या चेहऱ्यावर हातावर आणि पायावर भाजल्याच्या जखमा झाल्या आहेत स्वतःचा जीव वाचवल्यानंतर घाबरलेल्या अवस्थेत ऐश्वर्यानं आपले वडील अमोल तोषणीवाल यांच्याशी फोनवरून संपर्क साधला हुआ है वो चार बिल्डिंग है लग के और एक पीछे एक बिल्डिंग थी जो बॉयज हॉस्टल की मेस थी तो वहां पे मेन प्लेन क्रैश हुआ वो तो दो दो, दो मंजली बिल्डिंग थी अच्छा तो प्लेन वो दो मंजली बिल्डिंग पे ही क्रैश हुआ जो मेन फोटोज आ रहे हैं ना सारे बिल्डिंग के अंदर घुसा हुआ प्लेन है तो उसमें है तो इंजन सामने की तरफ रहता है ना जैसे प्लेन उड़ता है तो उसमें घुसा फिर उसके आगे के पार्ट्स बिल्डिंग नंबर वन पे आए मैं बिल्डिंग नंबर टू पे थ्री अच्छा। तीन पे भी उड़ा और चार पे भी उड़ा तो चार पे भी गए उसके चित्र तो पहली आग लगी वन पे फोर पे और मैं थ्री में थी अच्छा तो वहाँ से फिर निकल के तेरी बिल्डिंग भी, भी पूरी भी फायर भी हो गई थी ना पूरी सब फुल फायर हाँ, मेरी बिल्डिंग के नीचे के जो ग्राउंड फ्लोर है उसके अंदर तो घुसा हुआ भी है प्लेन पूरा नहीं नहीं दिख रहा है अभी भी नहीं नहीं बहुत तो अपने भगवान ने बचाया महाराज की कृपा है नहीं बस मैंने तो जैसे देखा मुझे तो ऐसा लगा कि कुछ बारिश वगैरह हो रही है क्या लेकिन जैसे ही बालकनी खोली तो बहुत सारा धुआं आया आग पे तो समझ आया कि ये तो कुछ तो गड़बड़ है फिर मेन गेट से निकलने की कोशिश की तो एकदम काला धुआं मुंह के अंदर चला गया तो सांस लेने नहीं बन रही थी फिर अंदर आके मैंने ब्लैंकेट उठा के फोन उठा के बस हिम्मत करके पूरा पांच मंजिल नीचे उतर गई मैं सीढ़ियों से तो नीचे ग्राउंड तो हाथ लगी हुई थी और बाकी भी कुछ दिख भी नहीं रहा था तो फिर और फिर वो अपने वॉल्स पे छलांग लगा के उधर निकले ऐश्वर्याने घडलेली संपूर्ण माहिती सांगताच कुटुंब एकदमच हादरून गेलं होतं देवाच्या कृपेनं आमची मुलगी एवढ्या मोठ्या अपघातातून बचावल्याची भावना तोष्णीवाल कुटुंबियांनी व्यक्त केली आहे तो ये ब्लँकेट लिया इसने खुद को व्रॅप करा और सामने कुछ नहीं दिखते हुए भी ये फिफ्थ फ्लोर पर थी वहाँ पर वहाँ से नीचे तक के स्टेप्स रोज क्या चढ़ना उतरना इसको पता था कहाँ से है तो अंदाजे से ये सब नीचे उतरते गए और नीचे उतरने के बाद में वहाँ से भी सब मतलब वो बर्न शोर सब थे उसके ऊपर चलते हुए कंपाउंड वॉल तक के आई कंपाउंड वॉल छः फुट के हाइट पर उसके ऊपर जो है तार फेंसिंग थी पूरी रैप करी हुई राउंड इसके अंदर वो चढ़ना पॉसिबल नहीं लेकिन फिर भी कोशिश करके तीन चार बार गिरते हुए ऊपर तार को पकड़ कर ये कैसे तो भी चढ़ी ऊपर और फिर उधर से तार में भी अटकी हो उसके बाद में दूसरी तरफ छलांग लगाई और ऐसे इसने जाना ये शॉप से आए और हम लोग न्यूज देख के घबराएंगे बोल के इनको इनको पहले पता चला फिर शॉप से आए हम लोग घबराएंगे बोल के इन्होंने टीवी ऑन किया तो हम न्यूज देखे न्यूज देख के तो हमको एकदम शॉक लग गया कि ये क्या हुआ उसका हम लोग जाके आए थे तो, तो उसका गेट के पास की सब चीज़ें देख रही थी तो हम सोचे कि ये क्या हुआ तो इन्होंने बोला ये ऐश्वर्या के हॉस्टल में हुआ लेकिन वो अब सेफ है इतना भयंकर सब था और हम तो काफ़ी उसको देखने के लिए तरस रहे थे फिर उसको थोड़े यानी वो सब उसमें में थी रास्ते से भाग रही थी वगैरह और उसके मैडम ने वगैरह उसको लेने के लिए आए बीच में से तो काफ़ी ये हॉस्टल से उतर के फिर रोड पे से डेढ़ दो किलोमीटर भागी फिर पैरों पे छाले हुए थे तो पानी डाला फिर से भागा फिर आधे बीच तक के उसके मैडम उसको लेने के लिए आए फिर अभी वो उसको फिर हॉस्पिटल लेके गए पैर पैरों को थोड़ा फर्स्ट एड ट्रीटमेंट वगैरह चल रहा था उसका फिर उसने कॉल किया कि मैं सेफ हूँ और हम इन्होंने हम सबको फिर उसका चेहरा वगैरह बताया तो, तो काफ़ी रेडिशनेस था हाथ पैर तो काफ़ी बर्न हुए थे चेहरा भी काफ़ी काला और ऐसे तकलीफदायक चीज़ें थी लेकिन वो बची यही हमारे लिए सबसे आनंद की बात थी हादसा तो बहुत बुरा हुआ लेकिन उसमें से अपन थोड़े सेफ़ है यही भगवान का बहुत बहुत शुक्रिया मानते हुए गजान महाराज का बहुत बड़ा आशीर्वाद रहा है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद भगवान दरम्यान या भीषण विमान अपघातामुळे संपूर्ण देश हादरला आहे या अपघाताची आता उच्चस्तरीय चौकशी करणार असल्याचं सरकारनं सांगितलं आहे त्यामुळे या प्रकरणातील अधिक अपडेट्स आम्ही तुमच्यापर्यंत पोहोचवू त्यासाठी लोकसत्ताच्या यूट्यूब चॅनेलला सबस्क्राईब करा आणि पाहत रहा लोकसत्ता लाईव्ह